जंगल के हृदय में चुन-चुन और गुड्डू एक घोंसले में रहते हैं जो पेड़ों के बीच ऊंचाई पर स्थित है। घने चंदवा से धूप की किरणें आती हैं जिससे उनके शांतिपूर्ण निवास पर एक गर्म चमक पड़ती है। पक्षी प्यार से नरम पंखों और जीवंत पंखुड़ियों को अपने घोंसले में बुनते हैं, एक आरामदायक आश्रय बनाते हैं। गुड्डू खुशी से चहकता है, चुनमुन, हमारा घर कितना प्यारा है। चुनमुन खुशी से भरकर जवाब देती है, हाँ गुड्डू, यहाँ हमें ऐसी आजादी और आनंद मिलता है। विनाश की यांत्रिक सिम्फनी शुरू होते ही जंगल की शांति भंग हो जाती है। अराजकता के बीच चुनमुन की आंखों में बढ़ता डर झलकता है। गुड्डू चुनमुन के डर को दर्शाता है, उसका भाव आसपास के विनाश को दर्शाता है। चुनमुन की आवाज घबराहट से कांपती है, गुड्डू, हमें यहां से निकल जाना चाहिए, यह जगह अब सुरक्षित नहीं है। गुड्डू का दिल उनके आसन्न नुकसान के भार से दुखता है। लेकिन चुनमुन, हमारा घर यहीं है, हम कहां जाएंगे? चुनमुन घने जंगल में गायब हो जाती है। भोजन की तलाश में उसके पंख तेजी से फड़फड़ाते हैं। वापसी पर चुनमुन को तबाही का सामना करना पड़ता है। उसका पेड़ टूट गया है, उसका घोंसला एक खंडहर है। घबराहट छा जाती है क्योंकि चुनमुन गुहू को बेतहाशा ढूंढती है। केवल एक खाली बंजर भूमि पाती है जहां उनका घर कभी खड़ा था। बेचैन चुनमुन मलबे के बीच गिर जाती है। उसका दिल हर आंसू के साथ टूट जाता है। आंसुओं से भरी आवाज में चून चून चिल्लाती है, गुड्डू, तुम कहां हो? हमारा घर तबाह हो गया है।